एक समय की बात है, नर्मदा नदी के तट पर एक बहुत ही सुंदर सा गांव था। उस गांव की उत्तर दिशा की ओर एक रेगिस्तान था। उस रेगिस्तान के मध्य में एक विशाल पाकड़ का वृक्ष था। उस वृक्ष के तने के खोखले हिस्से में एक सियारन रहती थी और उसी वृक्ष के ऊपरी हिस्से में एक चील रहती थी। सियारन और चील दोनों बहुत ही पक्की सहेलियां थीं। दोनों में बहुत ही घनिष्ठ मित्रता थी। दोनों एक साथ भोजन लाती, एक साथ भोजन करती और एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहा करती थी। एक दिन उन दोनों ने उसी पाकड़ के वृक्ष के नीचे कुछ महिलाओं को पूजा करते हुए देखा। सियारन ने चील से पूछा, सखी, ये महिलाएं कौन हैं और ये लोग किसकी पूजा कर रही हैं? चील ने उन महिलाओं को देखा और अपनी सखी से कहा, सखी, ये इस गांव की महिलाएं हैं। ये सब एक साथ मिलकर जीवित पुत्रिका का व्रत कर रहे हैं। इस व्रत के प्रभाव से इन सभी के संतान दीर्घायु बनेंगे और सदैव प्रसन्नचित्त रहेंगे। उन महिलाओं को देखकर इन दोनों के मन में भी इच्छा हुई कि क्यों ना हम भी जीवित पुत्रिका का व्रत करें। दोनों सहेलियों ने इस व्रत को करने का संकल्प लिया। उन महिलाओं को देखकर इन्होंने व्रत के सभी नियमों को समझा। इन दोनों ने भी निर्जला व्रत रखा। उसी दिन उस गांव के एक व्यापारी के बेटे की मृत्यु हो गई। मृतक के परिजन उसके शव को उसी पाकड़ के वृक्ष के पास लाकर उसका अंतिम संस्कार करके चले गए। शाम होते ही मौसम बहुत खराब हो गया। बिजली कड़कने लगी, बादल गरजने लगा, गरजकर खूब तेजी से बरसने लगा। बरसात के कारण चिता की आग भी बुझ गई और लाश अधजली रह गई। उधर जैसे जैसे रात होने लगी, सियारन को भूख लगने लगा। वो कभी दाएं देखती, कभी बाएं देखती, कभी ऊपर देखती और अपनी सखी को देखती ध्यान करते हुए। तो सोचती कि चील तो पूजा कर रही है, मैं क्या करूं? मुझसे तो भूख बर्दाश्त ही नहीं हो रहा है। और भूख सहन न कर पाने के कारण उसने अधजले लाश को खा लिया। शव खाने के कारण उसका व्रत टूट गया। इधर चील ने अपने ऊपर पूर्ण संयम रखा और व्रत को पूरा किया। उसने अगले दिन नियम से व्रत का पारण भी किया। व्रत के प्रभाव से दोनों ने मनुष्य की योनि में जन्म लिया। अगले जन्म में दोनों सहेलियों ने एक ब्राह्मण के परिवार में पुत्री के रूप में जन्म लिया। उनके पिता का नाम भास्कर था। चील बड़ी बहन बनी और सियारन छोटी बहन के रूप में जन्मी थी। चील का नाम शीलावती रखा गया। शीलावती की शादी बुद्धिसेन के साथ हुई और सियारन का नाम कपूरावती रखा गया। उसका विवाह उस नगर के राजा मलय केतु के साथ हुआ। भगवान जीमुतवाहन के आशीर्वाद से शीलावती के 7 बेटे हुए, पर कपूरावती के सभी बच्चे जन्म लेते ही मर जाते। कुछ समय बाद शीलावती के 7 पुत्र बड़े हो गए और सभी राजा के दरबार में काम करने लगे। कपूरावती के मन में उन्हें देखकर जलन की भावना आ गई। उसने राजा से कहकर सभी बेटों के सर को कटवा दिया। उन्हें 7 बर्तन मंगवाकर उसमें रख दिया और लाल कपड़े से ढककर शीलावती के पास भिजवा दिया। उसी दिन शीलावती ने जीवित पुत्रिका का व्रत भी रखा था और शीलावती के व्रत के प्रभाव से भगवान जीमुतवाहन प्रकट हो गए। जीमुतवाहन ने मिट्टी से 7 भाइयों के सिर बनाए और सभी के सिरों को उसके धड़ से जोड़कर उन पर अमृत छिड़क दिया और उनमें जान आ गई। 7 युवक जिंदा होकर घर लौट आए। जो कटे सिर रानी ने भेजे थे वह फल बन गए। दूसरी ओर रानी कपूरावती बुद्धिसेन के घर से सूचना पाने को व्याकुल थी। जब काफी देर तक सूचना नहीं आई तो कपूरावती खुद बड़ी बहन के घर चली गई। वहां सबको जिंदा देखकर वह सन्न रह गई। जब उसे थोड़ा होश आया तो उसने सारी बात अपनी बहन को बताई। कपूरावती को अपने किए पर बहुत पछतावा हुआ। भगवान जीमुतवाहन की कृपा से शीलावती को अपने पूर्व जन्म की सभी बातें याद आ गई। उसने अपनी बहन कपूरावती से कहा, बहन, तुम चिंता मत करो। अगले वर्ष हम दोनों साथ मिलकर जीवित पुत्रिका का व्रत करेंगे और पूरे नियम के साथ इसका पालन भी करेंगे। भगवान जीमुतवाहन की कृपा तुम पर अवश्य होगी। अगले वर्ष दोनों बहनों ने साथ में मिलकर जीवित पुत्रिका का व्रत किया। क्योंकि शीलावती को अपने पूर्व जन्म की सभी घटनाएं याद थी, वह अपनी छोटी बहन कर्पूरावती को उसी नर्मदा नदी के तट पर ले गई जिस पाकड़ के वृक्ष पर वो अपने पूर्व जीवन में रहा करते थे और उसे सारी बात बताई। जब कपूरावती ने सारी बातें सुनी तो उसे बहुत दुख हुआ। वो वहीं पर बेहोश हो गई और उसने अपने प्राणों को त्याग दिया। जब राजा को इसकी खबर मिली
तो उन्होंने उसी जगह पर जाकर उसी पाकड़ के पेड़ के नीचे कपूरावती का दाह संस्कार कर दिया। हे जीमूतवाहन, जिस प्रकार आपने शीलावती के 7 पुत्रों की रक्षा की, उसी प्रकार हे नाथ इस जगत के सभी स्त्रियों के संतानों की रक्षा करें, उनको दीर्घायु बनाए तथा उन्हें यशस्वी करे। जो भी व्यक्ति इस कथा को कहे, सुने या सुनाए, आप उनका कल्याण करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।